प्यारे प्यारे फॉलोअर्स देखिए, बहुत तेज धुआंधार किस्म का बहुत विंड हो रहा है, बहुत तेज आंधी हो रही है। हम लोग तो कराची में हैं और बहुत तेज आंधी हो रही है मेमार साइड, और बारिश भी हल्की हल्की शुरू हो गई है। आप लोग प्लीज़ अपना ख्याल रखें और गैर ज़रूरी सफ़र ना करें। जो लोग ऑफिस में हैं, अल्लाह मियाँ उनके लिए खैर की दुआएं करें, अल्लाह मियाँ खैर का मामला करें। वैसे भी कराची में तो हालात जो हैं, जो ताकतवर लोगों ने जो कुछ कर दिया है, हम मजीद कोई सानिया के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। प्लीज़ अपना ख्याल रखें, प्लीज़ अपना ख्याल रखें, प्लीज़ अपना ख्याल रखें। बारिश शुरू हो गई है। मूना साइनिंग ऑफ फ्रॉम कराची। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।